लुक्स भाई इस ईयरफोन की भी बहुत ही बढ़िया है, बर्ड्स की बेसिकली बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अट्रैक्टिव है। यहाँ पर आपको हॉक इंस्पायर्ड डिजाइन देखने को मिलती है जो कि इस ईयरफोन के बर्ड्स को काफी ज्यादा अट्रैक्टिव बनाती है। तो हाँ, लुक्स के मामले में भाई ये भी बहुत ही बढ़िया है। रही बात बिल्ड की, तो पूरा बॉडी आपको प्लास्टिक का देखने के लिए मिलेगा। पीछे की तरफ आपको मैट फिनिशिंग मिल जाता है, सामने की तरफ आपको ग्लॉसी फिनिशिंग देखने के लिए मिल जाती है। एंड अगर हम बर्ड्स की बिल्ड की बात करें, यहाँ पर भी क्वालिटी बहुत बढ़िया है, काफी सॉफ्ट ईयर टिप्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। वेट की बात करें, बिल्कुल लाइट वेट बॉडी यहाँ पर भी आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो दोनों ईयरफोन्स के ईयरबड्स भाई बहुत ही बढ़िया है, लुक के मामले में, वेट में भी बढ़िया है एंड बिल्ड में भी ऑफ कोर्स बढ़िया है।